हेलो एवरीवन, क्लास नंबर टू स्टार्ट करिबा आप मैथमेटिक्स है ना, ओएसएससी सीजीएल ओ मास पई आज ठू सबुदिन क्लास हम आपर कोर्स मुझ एंड करी 20 रु 22 भितर है ना, 20 रु 22 सेप्टेम्बर भितर ओएसएससी सीजीएल ओ मास पई मैथ पार्ट सर तापर एक्सट्रा बचे डीआई पार्ट है, डीआई क्लास गुड़ा एक्सट्रा रही है जोटा ओ मास आउ बीएसएसओ कराव ठीक अच्छे से गुड़ा एक्सट्रा डीआई क्लास कराव बट मैथ पार्टा जोटा अच्छी से सरीज 20 रु 22 भितर है ना। ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ ବି କ୍ଲାସ୍ ମିସ୍ କରିବାର ନାହିଁ, ଯେତିକି ସମୟରେ ମୁଁ କ୍ଲାସ୍ କରିବି ସବୁ କନସେପ୍ଟ ୱାଇଜ୍ ମୁଁ କଭର କରିବି, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ସବୁ ଟାଇପ୍ର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ରଖାହେଇଛି ହେଲା ନା। ଆପଣଙ୍କୁ ୟା ବାହାରକୁ କିଛି କରିବା ଦରକାର ନାହିଁ, ଯେତିକି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ 30ଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି ତାକୁ ବାରମ୍ବାର ତାକୁ ରିପିଟ୍ କରିଦେବାର ଅଛି, ତାପରେ କେଉଁ ବି ବୁକ୍ରୁ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିଦେବେ ହେଲା। ଏଇଠି ଆପ୍ରୋଚ୍ କ'ଣ ନେବେ, କେଉଁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ରେ ଆପଣ ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ର ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ସ ୟୁଜ୍ କରିବେ ହେଲା, ରେସିଓ ମର୍ଜିଂ କେମିତି କରାହେବ, ଧରନ୍ତୁ ମୁଁ କହିବି ଏ ଇଜ୍ ଟୁ ବି ପ୍ଲସ୍ ସି, ଗୋଟେ ରେସିଓ ଦିଆହେଇଛି ହେଲା, ଆଉ ଗୋଟେ ଦିଆହେଇଛି ବି ଇଜ୍ ଟୁ ସି, ତାପରେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ପଚାରିଲି ଏ ଇଜ୍ ଟୁ ବି ଇଜ୍ ଟୁ ସି କେମିତି ହେବ, ବୋଲେ କେମିତି ମର୍ଜିଂ କରାହେବ, ଏଇଠି ବି ଇଜ୍ ଟୁ ସି ଅଛି, ଏଇଠି ବି ପ୍ଲସ୍ ସି ଅଛି, ସମ୍ଟା ସେମ୍ ହେବା ଦରକାର ରାଇଟ। ଇଏ ସବୁ ଜିନିଷ ଆପଣ କରିବେ, ସବୁ ଟାଇପ୍ର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ସ କଭର କରାହେଇଛି, ଆପଣଙ୍କୁ କ୍ଲାସ୍ ପୁରା ଏଣ୍ଡ ଯାଏଁ ଦେଖିବାର ଅଛି, ସବୁ ଆପ୍ରୋଚ୍ ଆପଣ ଶିଖିଯିବେ ଠିକ୍ ଅଛି। ସୋ ୱିଦାଉଟ୍ ଏନି ଫର୍ଦର୍ ଆଡୁ ଲେଟ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ଦ କ୍ଲାସ୍। ନେକ୍ସଟ ଗୋଟେ ପିପିଟି ଆମ ଟାଇପିଷ୍ଟ ଲଗେଇ ଦେଇଛି, କିଛି ନାହିଁ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ଏ ଇଜ୍ 150% ଅଫ୍ ବି, ମାନେ ଏ ଇଜ୍ ଟୁ ବି, 150%ଟା କେତେ ବେଲେ 3/2, ମାନେ ଏଇଟା ଯେ 3 ଏଇଟା 2। ନେକ୍ସଟ ବି ଇଜ୍ 40% ଅଫ୍ ସି, ହେଲା 40% ହେଉଛି କେତେ 2/5, ମାନେ ଏଇଟା ଯଦି 5 ଏଇଟା ହେଉଛି 2 ହେଲା। ତାହେଲେ ବିଟା ଏଇଠି 2 ଅଛି ଏଇଠି 2 ଅଛି, ମାନେ ରେସିଓ ଅଲରେଡ଼ି ମର୍ଜଡ୍ ଅଛି, ତା ମାନେ ମୁଁ ଡାଇରେକ୍ଟ ଲେଖିପାରିବି ଏ ଇଜ୍ ଟୁ ବି ଇଜ୍ ଟୁ ସି ହେଉଛି 3:2:5। ସବୁ ଜିନିଷ ପିଲେ ୱିଥ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆପଣଙ୍କର କ୍ଲିୟର ହେଇଯିବ, ସବୁ କନସେପ୍ଟ ହେଲା, ଡୋଣ୍ଟ ୱରି ଫର୍ ଦ୍ୟାଟ, ସବୁ ଟାଇପ୍ର କନସେପ୍ଟ ମୁଁ କ୍ଲିୟର କରିଦେବି। ସୋ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ 3+2 5, 5+5 10, ସୋ 10 ୟୁନିଟ୍ର ଭାଲ୍ୟୁ, 10 ୟୁନିଟ୍ର ଭାଲ୍ୟୁ ହେଉଛି 20 ଦେଇଛି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ରେ ରାଇଟ। ତାହେଲେ 1 ୟୁନିଟ୍ର ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ ବେଲେ, 1 ୟୁନିଟ୍ର ଭାଲ୍ୟୁ ହେଉଛି 2 ହେ ନା। ତାହେଲେ 3ର ଭାଲ୍ୟୁ ହେଉଛି 6, ଏଇଟା ହେଉଛି 4, ଏଇଟା ହେଉଛି 10। ପଚାରିଛି କ'ଣ, 2b+3c-4, 2b ମାନେ 8+3c, 3c ମାନେ ହେଉଛି 30, -4a, 4a ମାନେ 24, 38-24 ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ 14। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର ଟୁ, ଦି ପପୁଲେସନ୍ ଅଫ୍ ଏ ଟାଉନ୍, ପପୁଲେସନ୍ ହେଲା ଗ୍ରାମାଟିକାଲ ଭୁଲ ଥିଲା, ପପୁଲେସନ୍ ଅଫ୍ ଏ ଟାଉନ୍ ଇନକ୍ରିଜ୍ଡ ବାଇ 15% ଇନ୍ 2018 ଆଣ୍ଡ 10% ଇନ୍ 2019। 15% ବଢ଼ିଲା 2018ରେ, 10% 2019ରେ। ଡ୍ୟୁ ଟୁ ଅ ପାଣ୍ଡାମିକ୍ ଇଟ୍ ଡିକ୍ରିଜ୍ଡ ବାଇ 10% ଇନ୍ 2020, ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ଦ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ଇନକ୍ରିଜ୍ ଇନ୍ ପପୁଲେସନ୍ ଅଫ୍ ଦି ଟାଉନ୍ ଇନ୍ 3 ଇୟର୍ସ। ଫାଇନ୍, ଓକେ, ଲେଟ୍ ସେ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ଡୁ ଦିସ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଇନ୍ ମେନି ୱେଜ୍, ବୋଲେ 4ରୁ 5ଟା ୱେ ଅଛି, 4 to 5 ways ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ସଲ୍ଭ ଦିସ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍। ମୁଁ ବେସିକ୍ ୱେରେ କରିଦେଉଛି, ଧରନ୍ତୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ 100 ମାନ ଦେବା ହେଲା, 100 ମାନିଲେ 15% ବଢ଼ିଗଲା ହେଲା, 15% ବଢ଼ିଲା ମାନେ କେତେ ହେଇଗଲା 115, 100ର 15% ନା ବିଲେ ଦିସ୍ ଇଜ୍ 15 ହେଲା ନା 15। ତାପରେ 115 ହେଲା 2018ରେ, ତାପରେ 10% ବଢ଼ିଲା 2019ରେ, 10% କାହାର, 115ର, 115ର 10% କେତେ 11.5 ଇନକ୍ରିଜ୍ କଲା ରାଇଟ। ତାହେଲେ କେତେ ହେଲା ବିଲେ ଏଇଠି 126.5, କ୍ଲିୟର ଓକେ। ତାପରେ ଡ୍ୟୁ ଟୁ ପାଣ୍ଡାମିକ୍ ଡିକ୍ରିଜ୍ଡ ବାଇ 10% 2020, ତାପରେ 10% କମିଲା ବେଲେ 126.5ର 10% କେତେ ବେଲେ, ଡେସିମାଲ୍ ପଏଣ୍ଟଟା ଗୋଟେ ଲେଫ୍ଟକୁ ସିଫ୍ଟ କରିବ, ମାନେ ଦିସ୍ ଇଜ୍ 12.65 ରାଇଟ। ସୋ ଦିସ୍ ଇଜ୍ 113.85, କ୍ଲିୟର। ତାହେଲେ ହ୍ୱାଟ ୱାଜ୍ ଦ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ଇନକ୍ରିଜ୍ ଇନ୍ ଦି ପପୁଲେସନ୍ ଅଫ୍ ଟାଉନ୍ ଇନ୍ 3 ଇୟର୍ସ, କେତେ ଇନକ୍ରିଜ୍ କଲା ବେଲେ, ଇନିସିଆଲି ଥିଲା 100, ଅବିକା ହେଲା 113.85, ତା ମାନେ 13.85। ଆଇ ହୋପ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ କ୍ଲିୟର। ଏଇ ଯେଉଁ ଜିନିଷଗୁଡ଼ା ଆମେ କଲେନି ବୋଲେ 12.65, 11.5, ଏ ସବୁ ଜିନିଷ ଆପଣଙ୍କୁ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ଟୁ ଫ୍ରାକ୍ସନ୍ର ପ୍ରଥମ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆପଣଙ୍କୁ କହିଛି ଠିକ୍ ଅଛି, 10% କେମିତି ବାହାର କରିବେ, 20% କେମିତି ବାହାର କରିବେ ରାଇଟ। ସୋ ବେସିକ୍ ଜିନିଷଗୁଡ଼ା, ଜଷ୍ଟ ଆଇ ହୋପ୍ ୟୁ ଆର୍ କ୍ଲିୟର ୱିଥ୍ ଅଲ୍ ଅଫ୍ ଦିସ୍ ହେଲା। ସୋ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଅପ୍ସନ୍ ସି। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 3, ଇନ୍ ଅ କନ୍ଷ୍ଟିଚୁଏନ୍ସି 55% ଅଫ୍ ଦି ଟୋଟାଲ୍ ଭୋଟର୍ସ ଆର୍ ମେଲ୍ସ, ତା ମାନେ ଟୋଟାଲ୍ ଭୋଟର୍ ଯଦି 100 ମାନ ଦେବା, ତା ଭିତରୁ 55 ହେଉଛନ୍ତି ମେଲ୍, ତାହେଲେ ଫିମେଲ୍ କେତେ ବେଲେ, ଫିମେଲ୍ 45 ରାଇଟ ଓକେ। ମ୍ୟାଥମେଟିକ୍ସରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପ୍ରଥମ ଲାଇନ୍ ପଢ଼ିଲେ ଆପଣ ଲେଖିବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବେ, କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ପଢ଼ିବା ଦରକାର ନାହିଁ ଓକେ। ନେକ୍ସଟ ଲାଇନ୍ କଲେ ଆଣ୍ଡ ରେଷ୍ଟ ଆର୍ ଫିମେଲ, ଏଠି ଆମେ ଅଲରେଡ଼ି ଲେଖିଦେଇଛନ୍ତି 45, 40% ଅଫ୍ ଦି ଏଇଟା ମେଲ୍ ହେବ, ମେକ୍ ନୁହଁ ମେଲ୍,
40% ऑफ द मेल्स आर इलिटरेट, 40% ऑफ द मेल, 55 रो 40%, 40% 2/5, ठीक अच्छे, तो मैंने 22 होचन द मेल, 22 इलिटरेट कोई छी, ओके, तो मैंने इलिटरेट टा को मैं कहूँ छी, IL, हला, IL, this is 22, ताले, लिटरेट कते है पिले, rest 33, right, ओके, ता परे, 40% ऑफ द फीमेल आर लिटरेट, 40% फीमेल लिटरेट, 45 टोटल फीमेल, तारा 40% कते, 2/5, दैट इज 18, 18 हो चंती कौन, लिटरेट, एटा लिटरेट, L, ताले IL कते, दैट इज 27, एंड टोटल हो चंती 45, राइट, पचारला कौन, देन बाय व्हाट परसेंट नंबर ऑफ इलिटरेट फीमेल वाला 27 टा मोर देन इलिटरेट मेल, इलिटरेट मेल हो चंती 22, एटा हो चंती 27, केते अधिक आछी पचारला बिले, हैना, ता माने 5 मोर ऑन द बेस ऑफ 22, ओके ना, मोर देन दैट ऑफ मेल कहि छी, ता माने मेल टासियो बेस रे माने 5/22 केते होबो एटा, दिस इज देखंतु 22 रो 10% केते बिले 2.2, हैना, 2.2 2.2 और एटा 5 अछि, दैट इज 22.7% ऑप्शन ए, राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, प्राइस ऑफ अ कमोडिटी इंक्रीजेस बाय 28%, हाउएवर एक्सपेंडिचर ऑन इट इंक्रीजेस बाय 12%, इज द परसेंटेज इंक्रीज और डिक्रीज इन कंजम्पशन, ओके, प्राइस एक्सपेंडिचर ऑफ कंजम्पशन एक विद रिलेशनशिप कौन, देखंतु लेट्स से प्राइस ऑफ राइस इज 10 रुपीस पर केजी, हैला 10 टका पर केजी, आपण किणु चंती 4 केजी, हैला आपण 4 केजी किणले, तारे कौन आपण कंजम्पशन, ताहे टोटल एक्सपेंडिचर केते हैला, केते खर्च हैला 40 टका खर्च हैला, बुझी पारले, एटा किछि मन रखियार नाही, प्राइस इनटू कंजम्पशन इक्वल टू एक्सपेंडिचर, एटा किछि मन रखियार नाही, एटा कॉमन सेंस रु आपण डिराइव करि परिबे, बट जेहेतु बहुत क्वेश्चंस रे आपण को विजिबल हबो प्राइस एक्सपेंडिचर और कंजम्पशन, सो मन रखि देले भी चलिबो, हैना, कि प्राइस इनटू कंजम्पशन इक्वल टू एक्सपेंडिचर, एटा होची आपणकर बेसिक सेटा, हैना, कि प्राइस केते केते कंज्यूम करले इक्वल टू एक्सपेंडिचर, राइट, ओके, एटा तो आपण गोटे एग्जांपल देली, ओके, अभी काम काम होची ए रिलेशनशिप रे, ओके, नाउ कमिंग टू परसेंटेज वैल्यूज, 28%, फर्स्ट 28 टा कहार मल्टीपल पिले 4% रो मल्टीपल, 4% टा होची केते 1/25, हैना, 28% टा केते होबो 7/25, 12% टा केते होबिले 12% टा होबो 3/25, 3 टाइम्स ऑफ 4% एटा होची 7 टाइम्स ऑफ 4%, राइट, ओके, मत गोटे जिनस कहतु कौन कहला प्राइस टा के इनक्रीज कला 28%, 28% भैल्यू हूँ 7/25 इनक्रीज कला, तमें 32/25 इज द मल्टीप्लाइंग फैक्टर इंटू कंजम्पशन रचारि तमें यहाँ के जाना ना इक्वाल टू एक्सपेडिचर में कौन है एक्सपेडिचर इनक्रीजेस बाय 12% है 12% भैल्यू हूँ 3/25 इनक्रीज कर 28/25 दैट इम्प्लाइज क्वेश्चन मार्क जो कंजम्पशन कथा से 28/25 इंटू 25/32 कैनसल आउट हो गला 28/32 राइट सो के डिक्रीज कर 28/32 होगा इट इज द मल्टीप्लाइंग फैक्टर बट डिक्रीज के डिक्रीज कर 4/32 राइट 32 रो 10% हूँ 3.2 तमें 10% टू टे अधिका बट कौन है डिक्रीज कर कहीं देखो 28 आउ 32 माने एटा कोन इट्स अ प्रॉपर फ्रैक्शन माने डिक्रीज करी छी हैला आमे एई रेशियो टा देखंतु हैला एई रेशियो टा देखंतु सब जिंस को माइन्यूटली ऑब्जर्व करंतु 32 रो 10% होची 3.2 3.2 रो टिके अधिका हैला होची 4 ता माने केते डिक्रीज कर छी 10 टू टिके अधिका ता माने 12.5% डिक्रीज ठीक अछि सो ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर 5 इनकम ऑफ ए इज 40% लेस देन दैट ऑफ बी ओके सो ए इज टू बी 40% लेस देन बी 40% केते बिले 2/5 त माने इफ दिस इज 5 दिस इज ए टा होची 2 कम द माने दिस इज 3 है ना कहि छी ए गेट्स 25% राइज इन इनकम एंड बी गेट्स 40% राइज इन इनकम ओके काम करिया एटा 3 एटा को 300 मान दबा एटा को 500 मान दबा हैला कैलकुलेशन इजी हो ताले ए रो कोन 25% राइज होची 25% ऑफ 300 केते दिस इज 75 हैला 75 इनक्रीज कला यार 75 इनक्रीज कला यार कहते बी रो होची 40% इनक्रीज कला 40% होची 200 यार 200 बढ़ला है ना ओके देन द परसेंटेज इनक्रीज करेक्ट टू टू डेसिमल प्लेसेस इन कंबाइंड इनकम ऑफ ए एंड बी ओके
कितने बढ़ला कंबाइंड मिले 200 प्लस 75 हो जी 275 ऑन द बेस ऑफ 200 300 500 माने ऑन द बेस ऑफ 800 हैला एटा कितने परसेंट पचर जी हैला इन 200 कर दियंतु दिस इज 8 है ना 8 करले दिस इज 3 3 हेले 24 दिस इज 34.38 पाखा बाकी एटा आपन ऑप्शन डी हबो है ना मु आपनको ए सब अप्रोक्सीमेशन भी सिखे पिले डीआई क्लासेस रे हैला डीआई क्लासेस रे ए सब सिखे हम एमिति जो 100 मल्टीप्लाई करले एते एते कैटेगरी करले एते इनसे करियर नाही हैला जेहेतु परसेंटेज क्लास आ एते डिटेल रे जाउनी मु डीआई कैलकुलेशन डाटा इंटरप्रिटेशन जो कैलकुलेशन क्लास आपन करबी ताथे मु डिटेल बतेबी कि केमिति स्मार्ट कैलकुलेशन करियाबो ठीक अछि ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 7 अ नंबर पी इज 20% नंबर पी इज 20% मोर देन नंबर क्यू ठीक अच्छे तमें पी इज टू क्यू लिखा पे मोर दैन क्यू है ना 20% हूँ पे 1/5 है ना कंपेरिजन कराई कौन मोर दैन क्यू मैंने क्यूटा हूँ आप बेस मैंने पाँच हेल्ले पीटा हम छ बुझिपारे पी इज टू क्यू रेसी आसगला बट 10% लेस दैन नंबर आर यहाँ कंपेरिजन क्या कराई पे ये जो बट 10% लेस दैन नंबर आर यहाँ कंपेयर कराई पी आउ आर को है ना दिस इज पी इज टू आर ये क्यू आउ आर को कंपेयर कराई पी आउ आर को कंपेयर कराई आई होप दैट इज क्लीयर है ना ओके कौन कही पी 10% लेस दैन नंबर आर ओके मैंने जब आर टा आप 10 हम पीटा हूँ कौन 10% लेस मैंने दिस हज टू भी 9 बुझिपारे ना कमी अरे 10% हूँ 1/10 जदि आर टाक 10 मान ली 10 रेन के बिले वन कम है 9 बुझिपारे अबिका रेसीो मर्ज कर दिंतु ये पी अच्छी ये भी पी अच्छी ये छि नौ अच्छी बट पी तो सेम तमें भैल्यू सेम हवा कथा 6 आउ 9 एलसीएम के बिले 18 तमें सेम बनईद देखो यहीटा को बनईदे 18 यहीटा को 18 बिकज दिस इज पी दुटा आड़े पी अच्छे तो पी सेम हवा कथा 18 बनवाई ये मल्टीप्लाई करा पड़ो 3 ये करा पड़ो 2 सो दिस इज 18 इज टू 15 दिस इज 18 इज टू 20 ए सब जिनस पे मुझे जहाँ भी कहूँगी एगुटा सब आप मेन्टाली करेंगे जेहेतु किसी बिगिनर पिला अच्छा से डिटेल लिखुची ना नहीं आज आई से सब क्वेश्चन हूँ 5 रु 10 सेकेंड है मुहे मुहे क्वेश्चन हम सल्व बस आपको बुझाप डिटेल लिखुची मुझे ओके पी देखु के 18 क्यूटा के 15 आरटा के 20 क्वेश्चन कौन कहला व्हाट परसेंटेज इज नंबर क्यू ऑफ आर है क्यू ऑफ आर इनटू 100 दिस इज 5 सो दिस इज 75% ऑप्शन सी क्लियर क्वेश्चन नंबर 8 अ रिडक्शन ऑफ 20% इन रेट ऑफ सुगर एनेबल सुधीर टू गेट 6 केजी मोर फॉर रुपीज 960 व्हाट इज द रिड्यूस्ड रेट ऑफ सुगर पर केजी फाइन आपको जाना अच्छी प्राइस इनटू कंजम्पशन इक्वल टू एक्सपेंडिचर आउ टिके आगे आम डिस्कस करते है ना ओके ये कौन बोले एक्सपेंडिचर मोर कन्स्टांट अच्छे कहीं 960 टाँग ताप अच्छे तमें एक्सपेंडिचर कन्स्टांट तमें प्राइस इनवर्स हम कंजम्पशन फाइन ओके यहाँ आप ये भी दरकार नहीं जाना है एत मैथमेटिकाली चिंता करें दरकार नहीं है दिस इज नॉट रिक्वायर्ड खाली देखेदेली आपको बट यहाँ आप कमन सेन्स चिंता करें आपण पैसा कन्स्टांट अच्छी है जदि जिनसर प्राइस कौन हो रिड्यूस हो जाए यदि प्राइस कमी जाए ओबियसली आप अधिक जिन किणवे राइट सो प्राइस कौन है पे 20% कम है 20% हूँ 1/5 मैंने 5 रु 4 है बुझिपारे तेल कंजम्पशन कौन हम ओबियसली आप पैसा कन्स्टांट अच्छे 960 मैं कंजम्पशन बढ़ी से रेसीो है 4:5 है रेसीो चेंज के 1 यूनिट 1 यूनिट इक्वाल टू एक्चुअल टर्म नंबर टर्म 6 केजी ताले इनिशियली केते किणुला 24 केजी अबिया किणुच केते 30 केजी हैला ताले व्हाट इज दि रिड्यूस्ड प्राइस ऑफ सुगर रिड्यूस्ड प्राइस ऑफ सुगर पचारला ताले 30 केजी किणुच केते रे 30 केजी किणुच हैला 30 केजी किणुच आपनकर 960 टंका रे ठीक अछि 960 टंका रे ताले गोटे केजी रो प्राइस केते होबिले 1 केजी रो प्राइस होची दिस इज 32 रुपीस तो ऑप्शन सी करेक्ट क्वेश्चन नंबर 9 टू नंबर्स लेस देन थर्ड नंबर बाय 37% एंड 30% रिस्पेक्टिवली ओके लेस देन थर्ड नंबर टाक 100 मान दबे जेहतु परसेंटेज टर्म कथ कही मैंने गोटे नंबर हूँ आप 70 है 30% हूँ 30 कम है 70 हम आउ गोटे 37% कम 37% अफ 100 हूँ 37 तमें कम है
63, राइट कोई बाय व्हाट परसेंटेज सेकेंड नंबर मोर देन फर्स्ट नंबर। ओके सेकेंड नंबर कितने मोर है कितने परसेंटेज मोर कितने मोर अच्छी बिल एटा दिस इज 7 मोर ऑन द बेस ऑफ 63 इनटू 100 दिस इज 9 सो दिस इज 100 बाय 9 सो ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 10 ओके प्रेजेंट पॉपुलेशन ऑफ अ विलेज मेल्स एंड फीमेल इज 7640 गोटे जिनस तो फर्स्ट फिर देखो ये रियल नंबर्स गुड़ा देती ऑप्शन में तो मैंने ये आमको कैलकुलेट करा पड़ो यदि ऑप्शन में परसेंटेज टर्म था मत रियल नंबर्स सहित मतलब था जी मो कथा गुड़ाक पूरा ध्यान से शुणा मुझे कौन ऑप्शन रे आपणकर एक्चुअल नंबर्स दिखाई जो क्वेश्चन रे ऑप्शन रे परसेंटेज रे वैल्यू पचार थोड़ी एक्चुअल नंबर सहित मतलब न था आम परसेंटेज काम करते बट जेहतु एक्चुअल नंबर गुड़ा अच्छी ऑप्शन रे मैंने आपको एक्चुअल सॉल्व करा पड़ो नाउ दिस क्वेश्चन बिकम्स कैलकुलेटिव बुझिपारे सो एग्जाम रे करिवे ना करिवे हेडा अपन डिसाइड करिवे। ओके प्रेजेंट पॉपुलेशन मेल ओके मेल प्लस फीमेल होजी केते 7640 ओके इफ नंबर ऑफ मेल्स इंक्रीज बाय 25% ओके मेल एम थला 25% इंक्रीज माने केते ला 125 बाय 100 इनटू एम त माने 1.25 एम हे गला अरे अपन बुझि पारले ना नै मो 125% बढ़ला माने केते 125% ला 125% केते 125 बाय 100 त माने 1.25 एम प्लस फीमेल केते इंक्रीज कला 15% माने 115% हे गला 15% बढ़ला माने केते गला 115% त माने 115 बाय 100 दैट इज 1.15 एत्ते थर कहि कहि किना करछु पिले 15% इंक्रीज माने डायरेक्टली मते लिखिया कथा 1.15 बट अपन बुझि पारिये बोली एत्ते डिटेल रे कहा होछ। ओके दिस बिकम्स केते 9214 ओके अबिका पचार जी कौन व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्रेजेंट पॉपुलेशन ऑफ मेल एंड फीमेल इन द विलेज माने या कथा पचार जी 1.15 1.25 m - 1.15 f देखंतु दीटा इक्वेशन दिस इज इक्वेशन 1 दिस इज इक्वेशन 2 अबिका एको हम सॉल्व करिया पडिवो सॉल्व करिया माने प्रथम इक्वेशन रे 1.25 मल्टीप्लाई करिवे ठीक अछि और 1.15 मल्टीप्लाई करिवे जदि मु 1.25 मल्टीप्लाई करी 1.25 एम हम 1.25 एफ हम तेल सबसे सब्ट्राक्ट करी ये जो एम एम पार्टा कैनसल होगा एफ पार्ट्रे कौन पॉइंट वन बच आसो ठीक अच्छे तापर आप भैल्यू बाहर जो एम एफ रैल्यू बाहर आंसर आप बाहर करदे दिस इज आप्रोच नंबर वन सेकेंड आप्रोच कौन हो पार्टी आलिगेसन भी हो पार कमी देखो मेल इनक्रीज कला 25% 25% सेकेंड आप्रोच कहीदे फिमेल के इनक्रीज कला 15% ओवरऑल केते बढ़ला बिले देखंतु 9214 - 7640 हैला जो डिफरेंस आसीबो जहाँ डिफरेन्स आसला से डिफरेन्सटा 7640 रो केते परसेंट सेटा आपनकर ए जगह आसीबो ओवरऑल से इनक्रीज कला तापरे आपन रेशियो बाहर करिवे ठीक अछि दिटा अप्रोच मु कहि देली अभी आपन सॉल्व करिवे सॉल्व करना आंसर कोन हैला कमेंट सेक्शन रे मते कमेंट करिवे जदि क्वेश्चन सॉल्व करचंती मते कमेंट सेक्शन रे कमेंट करिवे ओके अप्रोच आपन कहि देली हैना नेक्स्ट क्वेश्चन को मु कोडजी क्वेश्चन नंबर 11 गौरव अर्न्स 800 पर डे आफ्टर सम वीक्स ही अर्न्स 960 पर डे ठीक अच्छे ओके व्हाट इज द परसेंटेज इनक्रीज ओके देखो परसेंटेज पचारा पिले एक्जाक्ट जो जिनसे लास्ट टाइम कहती ये देखो आंसर देती परसेंटेज तेल आमको एक्चुअल नंबर सहित किसी मतलब ना आम रेसीो काम हो देखो 800 आउ 960 एक्चुअल नंबर सहित किसी मतलब ना कहीं आंसर देती जहाँ जहाँ कहूँ गोटे गोटे वार्ड को ठीक से शुणु परीक्षार हेल्प हे ठीक अच्छे ऑप्शन आपंकर परसेंटेज रे क्वेश्चन रे पचार परसेंटेज परसेंटेज हो कंपैरिजन परसेंटेज और रेशियो है ना तो एक्चुअल नंबर सहित मैं किसी मतलब ना रेशियो रे काम हो 160 कैनसल करूँ 5:6 बढ़ला बिले 1 बढ़ला ऑन द बेस ऑफ 5 तम दिस इज 20% ऑप्शन बी फाइन। क्वेश्चन नंबर 12 रमेश सेव्स 26 होल 2/3% ऑफ मंथली सैलरी व्हेन हिज एक्सपेंसेस इंक्रीज बाय 20% ही इज एबल टू सेव 4080 पर मंथ व्हाट इज हिज मंथली सैलरी आंसर हम ऑप्शन सी सांगे सांग केमती कहीदेली पे मुझ सांगे सांग देखो टिके आपन स्मार्ट अच्छा आपन क्वेश्चन सॉल्व करा पड़ोनि है से मुझे कह आपको एप्टीट्यूड डेवलप करा पड़ो आम क्लास से युवा हूँ एक्स फैक्टर 4080 आप देखे यहीटा हूँ आपको ऑप्शन में दिशा ऑप्शन में आपको दिशा 17 मल्टीपल यहीटा हूँ 17 मल्टीपल 4080 भी 17 मल्टीपल है 17x मैं 17 मल्टीपल 4080 आउ ऑप्शन रे गोटे ही हूँ 17 मल्टीपल दैट इज ऑप्शन सी सो से ही हम आंसर है बट मत जेहत आपको बुझेार अच्छे तो कंप्लीट सॉल्व करा पड़ो है आप बुझिपारे कि सांगे सांगे आंसर करा है बट आपको एक्सप्लेन मुझे करदे डिटेल मेथड में
26 होल 2 बाय 3 पर्सन सेव्स इतनी की ऑफिस मंथली सैलरी, मंथली सैलरी टा होची इनकम है ना। ओके 26 होल 2 बाय 3 टा केते बिले 26 होल 2 बाय 3 परसेंट देखो तो दिस इज 20% है ना एंड 6 होल 2 बाय 3 परसेंट 20% आपण को 1 बाय 5 6 होल 2 बाय 3 6.6 टा होची 1 बाय 15 एटा 1 बाय 15 किमती परसेंटेज फ्रैक्शन क्लास रे पढ़ी थी आपण को दिस इज 4 बाय 15 क्लियर। तो यार फ्रैक्शन वैल्यू होची 4 बाय 15 ता मान जदी इनकम आपण को 15 हैला ता भितर आपण को सेविंग केते हैला 4 है ना बुझ पले ताहले खर्च केते हैला एक्सपेंस केते हैला 11 एक्सपेंस आप कौन कहला एक्सपेन्स बढ़ीगला 20% 11 10 परसेंट के 1.1 20% के 2.2 2.2 बढ़ी के 13.2 केमती क्याकुलेसन कर देखो आप 20% इनक्रीज कला 11 हूँ मोर एक्सपेन्स 10% के 1.1 20% के 2.2 2.2 बढ़ीगला तेज़े 13.2 है मोर इनकमटा तो अच्छी 15 है अभिका एक्सपेंडिचर नुआ एक्सपेंडिचर के 13.2 तेल नुआ सेविंग के 1.8 क्लीयर अबिका 1.8 रैल्यू दे 4080 ठीक अच्छे ताहले पचार 15 रैल्यू के क्लीयर अबिका आप देखु यही जिनस मुझे कहल ना 4080 हूँ पहले 17 मल्टीपल है अप्सन में आप देखिए 17 मल्टीपल गोटे अप्सन सी हे और एल्स आपको सल्व कराया पड़ो कौन केमी जदि 1.8 रैल्यू हूँ 4080 वन रैल्यू के 4080 बाय 1.8 15 रैल्यू के इंटू 15 ये आप सल्व करेंगे है ना मुझे करदे ये है मैंने मुझे कौन कल देखो आउ थे कहीदे 1.8 रैल्यू हूँ 4080 तेल वन रैल्यू के 4080 बाय 1.8 15 रैल्यू के इंटू 15 एटा को अपन सॉल्व करले भी आंसर आसीबा ऑप्शन सी हला बट इत्ते जिंस करिवे काहे की टिके स्मार्टनेस यूज करिवे 8480 होची 17 रो मल्टीपल आ 17 रो मल्टीपल गोटे ही अछि 34 एटा आंसर क्लियर ओके नेक्स्ट मूव करिया क्वेश्चन नंबर 13 अ पर्सन सेव्स 25% ऑफ हिज इनकम ओके इनकम इज टू एक्सपेंडिचर मुले कुछ ओके इनकम होची 25% सेव कला 25% होची पिले केते 1 बाय 4 यदि इनकम 4 ही थिला ताहले अबिका सेव कला 25% 4 रो 25% होची 1 1 सेव कले एक्सपेंडिचर 3 इनकम इंक्रीज बाय 20% ओके ताहले एडा 40 30 कर दियंतु ताहले कैलकुलेशन इजी हो है ना केते कला इंक्रीज 20% 40 रो 20% केते 8 केमते हला 40 रो 10% होची 4 20% केते 8 8 बढला त माने हला केते 48 एटा न्यू इनकम कोन कहि जे तापरे एंड इज सेविंग रिमेन सेम सेविंग फर्स्ट केस रे केते होता 10 तमने अभिका भी 10 सेविंग करुची तमने अभिका एक्सपेंडिचर केते हो 38 व्हाट विल बी द इंक्रीज्ड परसेंटेज ऑफ एक्सपेंडिचर केते बढला तले एक्सपेंडिचर है ना 30 रु 38 बिले 8 बढला ऑन द बेस ऑफ केते 30 इनटू 100 एटा केते हबो देखंतु 8 इनटू 100 बाय 3 एटा होची 3.33 हला कैलकुलेशन केमिति करबे देखंतु 8 इंटू 3.33 एटा होची 3 होल सब देखंतु स्किप करंतु नी एटा केमती करू कैलकुलेशन देखंतु एटा कोन किछ पिला आईडी आंसर मार्क कर देबे 8 इंटू 3 होल 1 बाय 3 होची 24 होल 1 बाय 3 भूल 8 ही आपण मल्टीप्लाई करले करिवे हबो 24 8 बाय 3 बुझि पडछंति किछ पिला खाली 8 टा को एट मल्टीप्लाई कर देबे हला सो देखंतु एटा कोन हला पिले सब जिंस देखंतु डिटेल रे पढौ छी खाली आपण बुझि पारिये बोली एटा होची 24 होल 8 बाय 3 हला व्हिच इज 8 बाय 3 टा कोन अगेन गोटे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हला ताहले याकू कोन करबी दिस इज 26 होल 2 बाय 3 बुझी पाले केमती हला अरे बाबा 8 बाय 3 टा होची केते 2 होल 2 बाय 3 नहोगी हला ऑलरेडी 24 होल 8 बाय 3 थिला 2 होल 3 बाय 3 ऐड करे ताहले एते केते हला 26 होल 2 बाय 3 ऑप्शन डी बुझी पाले क्वेश्चन नंबर 14 प्राइस इज रिड्यूस बाय थी देयर इज परसेंटेज सेल्स इज इंक्रीज बाय एक्स परसेंट ओके इफ दिस नहीं देयर इफ देयर इज एन इंक्रीज ऑफ इतनी एटा आप निजे ट्राए करूँ होमवर्क है टाइप में गुड़ाए क्वेश्चन कले नेक्स्ट मूव करिया क्वेश्चन 15 मोहन्स इनकम इज 40% मोर देन श्याम इनकम मोहन इज टू श्याम 40% हूँ 2 बाय 5 पिले कंपेरिजन कह सहित कही मोर देन श्याम इनकम मैंने यहाँ आदि 5 है यहाँ हम 7 तापर श्याम इनकम इज व्हाट परसेंट लेस देन मोहन इनकम श्याम इनकम टा केते कम पिले 2 कम देन मोहन इनकम माने बेस आसीओ 7 2 बाय 7 टा केते होजे 28 होल 4 बाय 7 क्वेश्चन नंबर 16 गीता स्कोर 30% फेल्ड बाय 50 मार्क्स 30% कहारो
परसेंटेज सब गोटे जिनसर परसेंटेज थाए 30% ऑफ टोटल मार्क्स टोटल मार्क टाक एक्स मान दिं 30% मार्क 30/100 दैट इज 0.3 ऑफ एक्स फेल्ड बाय के फेल्ड बाय 50 मार्क माने प्लस 50 एटा होची पासिंग मार्क एटा कौन बोले एटा होची पासिंग मार्क व्हाइल संदीप स्कोर 45% मार्क्स एंड गॉट 25 मोर देन मिनिमम मार्क्स ओके 45% माने 0.45 ऑफ टोटल मार्क्स एक्स कितने हैला 25 मार्क मोर देन मिनिमम मार्क माने माइनस 25 कर देले एटा होची पासिंग मार्क माने एटा होची पासिंग मार्क तमन दीटा केस से पासिंग मार्क तो इक्वल होबा कथा है ना बुझि पडछो ना नेबो अरे एक्सटा होची टोटल मार्क रो 30% रखिला तापर फेल हेगला 50 मार्क रे बुझले तले 50 मार्क ऐड कर देले कोन पासिंग हे तंदा तमन एटा होची पासिंग मार्क बुझि पडछो ना नहीं एडके सॉल्व करन दो सॉल्व करले केते होची बोले दिस इज 75 इक्वल टू 0.15x तमन एक्स वैल्यूटा केते होची दिस इज 500 हैला 500 असला माने 500 टा होची आपनको टोटल मार्क हाउ मच हाउ मेनी मार्क्स डिड बिमल गेट इफ इज कोड 64% 64 इंटू 5 दिस इज 320 है ना ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर 17 ओके एटा आपन को पे होमवर्क है ना एटा प्रथम क्लास से फ्रैक्शन परसेंटेज क्लास डिटेल पढ़ी छी टाइप जिंस आपन एटा करि परिए 25% 30% सब जिंस आपन करि परिए है ना नेक्स्ट मूव करिए क्वेश्चन नंबर 18 राघव स्पेंड्स 80% ऑफ हिज इनकम ओके इनकम एक्सपेंडिचर 80% ऑफ हिज इनकम 80% होची 4/5 पले हला त माने जदी 5 होची इनकम स्पेंड्स हला माने एक्सपेंडिचर कथा कहि छी 80% 5 रखे दे 4 त माने दिस इज 4 हला इफ हिज इनकम इंक्रीज बाय 12% ओके काम करी एटा को 50 कर दियो एटा 40 कर दियो हला कैलकुलेशन इजी हो इनकम इंक्रीज बाय 12% 12% 12 * 5 होची 60 एट तो 6 इंक्रीज करी गला त माने दिस इज 56 कैलकुलेशन देखन त केन करा हो and his expenditure increased by 17.5% 17.5 into 4 that is 70 hai na ta mane 7 he gala eta this is 7 hele 47 he gala bujhile what is the percentage decrease in saving initially pile saving kete hotla income eta expenditure eta initially saving hotla 10 abhika saving kete hochi pile abhika hochi 9 saving kete decrease kala 1 decrease kala on the base of 10 ta mane this is 10% नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 रेनू स्पेंड्स इट अगेन इनकम सेविंग कथा इनकम एक्सपेंडिचर कथा कहि छी एटा अपन निजे ट्राई करियै है ना सेम टाइप रो क्वेश्चन नंबर 20 ए सैलरी इज 50% लेस देन बी सैलरी है ना ए इज टू बी रो कंपैरिजन ला पिले 15% हो छी कोन 5 रो मल्टीपल 5% हो छी 1/20 राइट तले 15% केते हो पिले दिस इज 3/20 राइट 15% less than B salary माने एटा दी कोड़ी है ना एटा हबो 17 next B salary is 30% less than C salary B is to C 30% हाँ होची 30/100 और 3/10 तमान जदी एटा 10 है ना एटा हबो 7 ताहले मतलब जिनसे कौन तो 8 देखो तो B टा कोड़ी है 8 B टा 7 सेम नहीं सेम बनाया हुआ बढ़िया B को सेम केम ते करिया 7 अच्छी कोड़ी अच्छी यहाँ का LCM कितने मिले जेहेतु को प्राइम नंबर्स तो हमें 8 मल्टीप्लाई करते हैं 7 ए रेशियो रे ए मल्टीप्लाई शेयर मल्टीप्लाई करता 20 त माने ए इज टू बी इज टू सी रो रेशियो केते आसी करबले 17 * 7 होची 119 बी टा केते 7 * 20 और 8 20 * 7 140 इज टू सी टा केते 20 * 10 होची 200 बुझ परले ओके त कोन कहि जी बाय हाउ मच परसेंट इज सी सैलरी मोर देन ए सैलरी सी रो सैलरी अप्रोक्सीमेटली कथा कहि जिबेले हला सी आउ ए हला सी रो सैलरीटा केते अधिका आछ 81 अधिका आछ फ्रॉम 119 अप्रोक्सीमेटली कथा कहि छि ताहले इनटू 100 करियार किछ मतलब नै कहना 100 आउ 119 आपण हमति करि परिबे नि कैलकुलेशन लागिबो बट अप्रोक्सीमेटली पचार छि स्मार्ट कैलकुलेशन सिखन दुबेले डिनोमिनेटर 100 119 अछि हला क्यार 10% केते बिले 11.9 बुझ पछंती अरे 119 10% 11.9 व्हिच इज एप्रोक्सीमेटली 12 अबिका 12 रो 81 12 7 जा 84 हैला माने 70% ता होची 84 70 रु कम अछि 81 अछि हैना आउ 12 6 जा 72 72 रु अधिक अछि माने 60% रु अधिक अछि 70% रु कम अछि दैट इज 68% ऑप्शन ए इज करेक्ट डिटेल रे पढ़ेबी डीआई क्लासेस गुड़ा करे है ना जदि कैलकुलेशन बुझी पारले नि ताले आपण आपण को वेरे करिवे कोन एडा करिवे 8100 / 119 करिवे तापर कैंसिल करिवे कोन ठीक अछि
मुँ आपको स्मार्ट वे बतैली दस परसेंट बाहर करेंगे है ना आप्रक्सीमेट कली बार बार देखिए एट्टी वन टा के परसेंट बार सेभेनटा हूँ ट्वेल्व इंटू सेभेन हूँ एट्टी फोर मैंने सतुरी परसेंट हूँ एट्टी फोर सिक्सटा हूँ सेवेन्टी टू सेवेन्टी टू आउ एट्टी फोर भितर अच्छी मैंने सिक्सटी एट हम आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जी पढ़ा हूँ को पेड क्लास में भी पढ़ा हो आपको है ना कमेंट सेक्शन जब शुणुंत कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कमी लगुच क्लास देखो एगेन दिस इज अ वेरी गुड क्वेश्चन है ना यहाँ ट्राए करेंगे मुझे ट्वेंटी फोर परसेंट अफ रीना सैलरी इक्वाल टू थर्टी परसेंट अफ सुनीता सैलरी यहाँ को पज कना करूँ जब करते आपंकर कनसेप्ट क्लीयर अच्छे ट्वेंटी फोर परसेंट अफ रीना सैलरी ट्वेंटी फोर परसेंट मैंने ट्वेंटी फोर बै हंड्रेड व्विच इज जीरो पॉइंट टू फोर इंटु रीना इक्वाल टू थर्टी एट परसेंट मैंने जीरो पॉइंट थ्री एट इंटु सुनीता तापर नेक्स्ट तेज मुझे कहीपरि आर बाय एस इज को रेसीो है थर्टी एट बै ट्वेंटी फोर व्विच इज नाइंटीन बै ट्वेल्व बुझिपारे अरे शहे शहे मल्टीप्लाय करदेवि चबीस थर्टी एट होगा रेसीो बाहर करदेली आर बाय एस एटा बाहर ओके नेक्स्ट रेसीो कौन कही विना सैलरी इज टू थर्ड अफ सैलरी अफ रीना एंड सुनीता विना इज टू रीना प्लस सुनीता कौन इज टू थर्ड मान जब तीन है यहाँ हम दुई बुझिपारे अभी गोटे जिनस मार्क करूँ बिले आर प्लस एसटा ये तीन अच्छे ये आर प्लस एसटा के एकतीस अच्छी आर ये देख मैं लिखिदे आर इज टू एस ये अच्छी नाइंटीन इज टू ट्वेल्व तमें ये आर आर इज टू एस ये रेसीोटा देखो यहाँ गोटे रेसीो यहाँ गोटे रेसीो मर्ज केमी करी समटा सेम हवा कथा आर एस रम ये तीन ही अच्छी ये आड कर दिंतु के एकतीस एकतीस आउ ये तीन मर्ज करा पड़ो केमी मर्ज करा तीस आउ सरी एकतीस आउ तीन को प्राइम नंबर्स एलसीएम ताने ये मल्टीप्लाय करी एकतीस ये मल्टीप्लाय करी तीन रे के पे नाइंटीन थ्री जा फिफ्टी सेवेन बार इंटु तीन छत्तीस है ना ये के देखो नाइंटी थ्री दिस इज सिक्सटी टू क्लीयर ओके ताहले एटी हमारा आसीगला विना इज टू रीना इज टू सुनीता यह तो ना गोटे जहा तो विनार के आसला पे सिक्सटी टू रीनार के आसला देखु आर रही फिफ्टी सेवेन सुनीता केते आसला छत्तीस कौन कही विना सैलरी सिक्सटी टू थाउजेंड मैंने सिक्सटी टू यूनिट्स वैल्यू सिक्सटी टू थाउजेंड है ना मैंने हजार मल्टीप्लाई पचार सुनीता कथा मैंने एस कथा पचार छत्तीस हजार बुझिपारे ऑप्शन डी। नेक्स्ट बाईस नंबर रीता स्पेंड्स ट्वेंटी फाइव परसेंट अफ मंथली इनकम ऑन हाउस रेंट थर्टी परसेंट अफ द रिमेनिंग ऑन फूड यू जो आसला इनकम पुणी रिमेनिंग कथ आसला ये कमी आप्रोच ने देखो पचीस परसेंटा हूँ वन बाय फोर तीस परसेंटा हूँ कैसे थ्री बाय टेन जो एमती क्वेश्चन आसक परसेंट ये पुणी रिमेनिंग ये पुणी तार रिमेनिंग ये सब बड़े टोटल इनकम को मानदेवे डिनोमिनेटर प्रडक्ट एलसीएम नुह मुँ कह बिले मो कथ शुणु बिट बाय बिट एलसीएम नुह पूरा प्रडक्ट करेंगे फोर फर्टी को मानवी मु कौन टोटल इनकम मु मानवी नहीं कोड़े कोड़े हूँ आगे एलसीएम बट मु कोड़े को इनकम मानवी मुझे चालीस मानवी पूरा मल्टीप्लाई करदे है ना यहाँ हूँ टोटल इनकम मानी तापर कौन है देखो तार फर्स्ट पचीस परसेंट खर्च यहाँ मुझे टोटल इनकम मानी बिल्कुल चालीसटा को है चालीस पचीस परसेंट मैंने के चारि चारि कौटी खर्च सरी पचीस परसेंट हूँ वन बै फोर मैंने दस दस खर्च गला कौन हाउस रेन्ट्रे यहाँ हूँ आपंकर हाउस रेन्ट तापर थर्टी परसेंट अफ दि रिमेनिंग अन् फुड रिमेनिंग के बचला जदि दस पड़ेगा तीस बचला तीस रर्टी परसेंट मैं नौ टाँग न खर्च गला कौटी फुड्रे बचला केते बिले उन्नीस पड़ेगा तो एक बचला टोटाल चालीस ना एक बचला एक भैल्यू दे फाइव टू फाइव जीरो रईट ओके अबिका पचार व्हाट इज दि मंथली इनकम ताल एक भैल्यू ये चालीस भैल्यू पचार ताहले एक भैल्यू जब टू फाइव टू फाइव जीरो वन यूनिट रैल्यू हूँ दुई पचास ताहले चालीस भैल्यू के दस हजार राइट ऑप्शन बी इज करेक्ट बहुत क्वेश्चन मुझे कल रेस्ट क्वेश्चन गुड़ा आपको होम ओके यहाँ हूँ तेईस नंबर यहाँ आप होमवर्क ये टाइप गोटे क्वेश्चन आम करते किसी क्वेश्चन अबिका गुड़ाए क्वेश्चन बैसटा क्वेश्चन मुझे कली है ना सब कनसेप्ट आम कवर करदे अबिका आउ करा कथ भी नुह बट जेहेतु आम पीपीटी रे क्वेश्चन अच्छी सो आप करेंगे यहाँ आपड़ करेंगे सब क्वेश्चन आंसर मत दरकार कमेंट सेक्शन में मत सब क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में यहाँ हूँ आपंकर
टास्क बुझे बिले यहाँ हूँ आप होमवर्क सब गुड़ा मतलब आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे जो क्वेश्चन पूरा गोटे गोटे बिट मारना जमी 23 नंबर सर ये आंसर है 23 नंबर आंसर लिखे 24 नंबर करेंगे गोटे कमेंट में जितकी क्वेश्चन दिया हूँ सब होमवर्क आप करेंगे सब कनसेप्ट पढ़ाई सारे आपको राइट नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 यहाँ भी होमवर्क पांचटा क्वेश्चन होमवर्क रोक गुटाए क्वेश्चन कराई दिस इज अगेन यू हैव टू डू इट बाय योरसेल्फ आंसर कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 27 दिस इज अ गुड क्वेश्चन ये कौन ए इज टू मो कनसेप्ट बुझे दूसरी गोटे आप रेसीो आसो ए इज टू बी प्लस सी रेसीो गोटे आसला ये नेक्स्ट रेसीो देखो सी इज 25% यहाँ कर दिखता मोर मोर दैन है मोर दैन ठीक अच्छे मोर दैन सम अफ ए एंड बी मैंने गोटे हूँ सी इज टू ए प्लस बी बुझिपारे अबिका ये गोटे रेसीो आसो बोले ये आउट रेसीो आसो दुईटा रेसीओ जेहतु सम देखो ए प्लस बी प्लस सी ए ए प्लस बी प्लस सी समटा को मर्ज करेंगे क्वेश्चन सल्व करेंगे ठीक अच्छे कनसेप्ट कहीदेली रेसीो क्लास पढ़ेदेवि कनसेप्ट आउ थे है ना ओके निजे करेंगे अप्सन जब मैच न कला तो मुझे चेक करी परे है ना जब बैचान्स अप्सन भूल थी नेक्स्ट यहाँ किसी ना ये निजे करेंगे नेक्स्ट डिफरेन्स एगेन होमवर्क दिस इज लास्ट क्वेश्चन यहाँ भी अगेन होमवर्क सो विथ दिस वी कम टू द एंड ऑफ द क्लास थैंक यू केमी लगला क्लास कमेंट रे कहे बहुत क्वेश्चन मुझे आपना जिते अनेस्टली पढ़ाई पढ़ु ये पढ़ाऊँ आम सब भेरिटी कवर कराऊँ जहाँ भी आपको दरकार आप क्वेश्चन पचारिपारे कमेंट में है जहाँ भी डाउट रहा व्हाट्सएप नंबर दिखाई डाउट मत कह मुझक बुझेबी सब जिन कनसेप्ट 100% क्लीयर आपंकर क्लीयर हवा दरकार क्लास इतनी हूँ मोर एम बुझे क्वेश्चन तो मानने एंड हेनी क्वेश्चन आप 30 करूँ कि 300 करूँ क्वेश्चन तो अनलिमिटेड हो पार बट कनसेप्ट वाइज यू शुड भी 100% थरू मोर सवाल टारगेट या था कि आप क्लास सरला मैंने थे गोटे कोर्स मुझ सारी मानने खाली आप मैथ दम्रे तो एग्जाम मैंने क्लीयर करें आप मैथ दरकार जिके दरकार इंग्लीश दरकार सब दरकार बट मोर यहाँ एम थाए कि गोटे कोर्स गोटे पिला को मुझे पढ़ेदेलापर तापर गोटे पिला गोटे कोचिंग में जाकि आटलिस्ट पाठ पढ़े पारू कि गोटे अर्निंग करदे पारूँ मैथ जब मोटू पढ़ला ही शुड बी वेरी थरो है ना एनिवे जहाँ डाउट रहा व्हाट्सएप पचारे है ना दैट्स इट थैंक यू सो मच।